आई एम आरती नीलेश सचदेव एंड आई एम फ्रॉम शिरडी महाराष्ट्र। कश्मीर तो जन्नत है और जरूर आइए कश्मीर में। कश्मीर देखिए, वहाँ की वादियाँ बहुत खूबसूरत है। हम भी सुन के आए थे पर यहाँ आके सच में हमें जन्नत मिला है। दूध पथरी में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ और बंदे भी बहुत अच्छे मिले हमको। बहुत बढ़िया है और लोगों ने बहुत साथ दिया है। टूरिस्ट को बहुत संभाल रहे हैं यहाँ के लोग। हम लोग दूधपथरी आए हैं आज। पहलगाम, सोनमार्ग, गुलमार्ग, गोंडोला राइड भी किया, बहुत बढ़िया, वो भी बहुत अच्छा लगा। सबसे अच्छा कौन सा टूरिस्ट स्पॉट लगा? सबसे अच्छा ये यहाँ पे दूधपथरी। क्या दूधपथरी आज आप आए? दूधपथरी आपके ट्रिप में है? नहीं था पर हम सुन के आए क्योंकि यहाँ पे ज्यादा स्नो है और यहाँ पे ज्यादा वादियों का मजा है। ओके, जो लोग दूधपथरी अपने ट्रिप में नहीं रखते, क्या मैसेज रहेंगे उन लोगों को यहाँ आने के लिए? नहीं, प्लीज अगर आप कश्मीर के लिए अगर ट्रिप बना रहे हो तो प्लीज एक रिक्वेस्ट है एज एन इंडियन कि आप दूधपथरी आइए और उसको विजिट करिए। यहाँ की वादियाँ देखिए, यहाँ की गंगा देखिए, यहाँ का पानी देखिए, बहुत सुंदर है। नहीं, वो गलत है। जैसे आप जाते हो आप जाइए, पर अगर इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया के लिए जन्नत तो कश्मीर ही है। ओके, इतनी हॉट क्लाइमेट से बाहर से आ रहे हो, कश्मीर का क्लाइमेट कैसा फील कर रहे हो? सुंदर है, इसके लिए तो आए हम। ओके, हम क्लाइमेट फील करने आए हैं बच्चों को लेके साथ में। ओके, और ऑल द व्यूअर्स प्लीज लाइक हिम एंड कम टू दूधपथरी। दूधपथरी आइए, पहलगाम आइए, गोंडोला आइए, आप गुलमर्ग आइए, सोनामार्ग आइए, आपको बहुत अच्छा मिलेगा। और सबसे बेस्ट कौन है? सबसे बेस्ट दूधपथरी। ओके, कितने सालों से आपकी इच्छा थी कश्मीर आने के लिए, तो आज पूरा किया? मैं तो हर 6 महीने में आती हूँ। ओह, वेरी नाइस। मैं तो 6 महीने में आती हूँ। दूधपथरी 6 महीने कंप्लीट होते हैं। दूधपथरी फर्स्ट टाइम आई हूँ। हम यात्रा में आते हैं। वी आर यात्रीज। ओके, वेजिटेरियन नॉन वेज दो बोथ। कैसा लगा कश्मीर का फूड, खान पान? कश्मीर का फूड तो बेस्ट है और मेन थिंग यस्टरडे आई ट्राइड कश्मीर का मेन जो लजीज वाजवान है, वो बहुत अच्छा है। ನನ್ನ ಹೆಸರು ಶ್ವೇತಾ, ನಾನು ಕರ್ನಾಟಕ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಇಂದ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ನನ್ನ ಹೋಮ್ ಟೌನ್ ಬಂದು ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರು, ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ. ನಾನು ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಕಾಶ್ಮೀರ್ ಬಂದಿರೋದು. ಕಾಶ್ಮೀರ ಅಂತೂ ತುಂಬ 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 ಸುಂದರವಾಗಿದೆ. ಹೇಳೋಕ್ಕೆ ವರ್ಡ್ಸೇ ಸಿಗ್ತಿಲ್ಲ, ಅಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಇಂಡಿಯಾ ಪೀಪಲ್ಗೆ ಒಂದು ಮೆಸೇಜ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ, ದಯವಿಟ್ಟು ಕಾಶ್ಮೀರಿಗೆ ಬನ್ನಿ. ಸ್ವಿಟ್ಜರ್ಲ್ಯಾಂಡು, ಕೆನಡಾ ಅದು ಇದು ಹೋಗೋದು ಬೇಡ, ದಯವಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲೇ ಬನ್ನಿ. ಕರ್ನಾಟಕದ ಜನಗಳು ಕಾಶ್ಮೀರಿಗೆ ಬರಬೇಕು, ಕಾಶ್ಮೀರ್ ವ್ಯೂನ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಇಷ್ಟು ಹೇಳಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ. ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ. दूधपथरी ಅಂತೂ दूधपथरी ಥರನೇ, ಆ ಹೆಸರು ಹೇಗಿದೆ ಹಾಗೆ ಹಾಲು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ವೈಟ್ ಬಿಳಿ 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 ವ್ಯೂ ಇದೆ, ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಬ್ಯೂಟೀಸ್ ಇಲ್ಲಿ ಮರ ಗಿಡ ಎಲ್ಲ ಇದೆ, ಎಲ್ಲ ಸ್ನೋ ಇಂದ ತುಂಬಿದೆ. ಕರೆಕ್ಟ್ ಟೈಮಿಗೆ ಬಂದಿವಿ ನಾವು. ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಟ್ರೀನ ನಾವು ಜಸ್ಟ್ ಕಾಟನ್ ಎಲ್ಲ ಹಾಕಿ ಮನೇಲಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಹಾಗೆ ಇದೆ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ವ್ಯೂವೇ. ಫುಲ್ ಟ್ರೀಸ್ ಮೇಲೆಲ್ಲ ಸ್ನೋ ಬಿದ್ದಿದೆ, ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಆ ಥರ ಏನೂ ಇಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಸೇಫ್ ಇದ್ದಾರೆ. ಜನ ಅಂತೂ ತುಂಬ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಮಾತಾಡಿಸ್ತಾರೆ. ಓವರ್ ಆಲ್ ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಕಾಶ್ಮೀರ್. ನಾವು ನೆನ್ನೆ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಒಂದು ಲ್ಯಾಂಡ್ ಆಗಿದ್ದು ಶ್ರೀನಗರ್ಗೆ. ಫುಡ್ ಅಂತೂ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾಡಿನರಿ. ನೀವು ಎಷ್ಟೇ ಸ್ಪೈಸಿ ತಿಂದ್ರೂ ಸ್ಪೈಸಿ ಅನ್ಸಲ್ಲ, ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಐ ಆಮ್ ಅ ನಾನ್ ವೆಜಿಟೇರಿಯನ್. ಓಕೆ, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Aqui é disso, não? E muito não é assim mesmo.
जाम करा गूड़ ना गूड़ करना पड़ता ना जाम पाने कर जय कर तरी तक वापस वाह ये बार आसा ये बार आसा